मॉम, आज आप डिनर में क्या खाओगे? चिकन टिक्का मसाला। 2 मिनट्स। ये गया चिकन, ये डाला टिक्का मसाला और मिक्स किया और ये डाला। ये लो आपका चिकन टिक्का मसाला। I wish cooking इतनी easy होती। Curries by nature. Cooking is that easy now. Just add water and it's ready. बनाओ रोजाना Curries by nature से घर का खाना. Made with olive oil.